दो चीजें और आपकी खांसी का काम तमाम। अब चाहे ये सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, करना क्या है, 1 चम्मच ताजा अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लेना स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आप डायबिटिक हैं तो आप शहद की जगह गुनगुना पानी ले सकते हैं। अभी क्या करेगा, अगर आपकी सूखी वाली खांसी है तो ये गले में नमी प्रदान करेगा, और अगर आपकी बलगम वाली खांसी है तो ये अंदर से जमा हुए कफ को बाहर निकालेगा। ऐसा दिन में सिर्फ 2-3 बार करने से ही आप खुद आराम महसूस करेंगे। ऐसे आसान टिप्स के लिए हमें आज ही फॉलो कीजिए।